जहाँ पर ये एक मार्केट है और ये आप देख सकते हो बागा का सर्कल। इस तरफ आप जाओगे तो कलंगुट बीच मिल जाएगा आपको, और ये जो रोड है ये सीधा बागा बीच की तरफ जाता है। ओके, और यहाँ पे एक मार्केट है, वो एक्सप्लोर करते हैं। तो यहाँ पे रिंग्स, बैंगल्स, ब्रेसलेट्स ये सब मिल जाएंगे आपको, चेन्स वगैरह। It's quite a big market, as you can see. इस तरफ की चेन्स मिल जाएंगी आपको। हाउ मच फॉर दिस? 50 रुपीज। ओके, ये 50 रुपीज के हैं। व्हाट अबाउट दिस? 200। ये 200 रुपये में आ जाएंगे। दिस मार्केट इज ओपन ऑल डेज। व्हाट इज द नेम ऑफ दिस मार्केट? तिबेतन मार्केट। ओ ओके, सो ऑल द तिबेतन गुड्स आर सोल्ड हियर। वेयर डज इट कम फ्रॉम? I can't hear you, ma'am. One second. So this is a Tibetan market, yes. You're saying. And what's your name? My name Chuki. Shruki. Chuki. Okay. So where are these things coming from? All these goods. A collection of different places. India also, Tibet also. Oh, you'll get it from Tibet also. Some things, not everything. Okay. Like necklaces, stones. Okay. Then from India also, from Jaipur, from Delhi, mix everything together. And once again, I just missed out the name of this market. This one market, Tibetan market, Kalangut. Tibetan market in Kalangut. Yeah. And I just showed the exact location. That's that side is the junction, right? Junction. That's the Baga junction, and that side will be the Kalangut beach. And this side of the road is Baga beach towards the left. Okay, and what all collections do you have, madam? Can you just tell me? So many of them. So all of this is what you're selling right now? Yeah. Okay. These are very like souvenirs from Goa. Okay, so all these souvenirs, guys, you guys can purchase. You want jewelry, artificial jewelry, and fresh water pearls. Fresh water pearls and artificial jewelry is all over there. वो जो अभी मैंने आपको बताए थे, ये सारे artificial jewelries हैं जो आप यहाँ से purchase कर सकते हो। वाटर पर्ल्स वगैरह सब कुछ मिलेंगे आपको। काफी यूनिक और ब्यूटीफुल कलेक्शंस मिल जाएंगे। ये देखिए सारे। ये फ्रेश वाटर पर्ल्स इन्होंने बताए। जैसे हाउ मच फॉर दिस? ओके, 250 के हैं। एंड व्हाट अबाउट दीस? ओके, तो 350 के रेंज में आपको ये सारे आ जाएंगे। और
इस तरफ भी काफी यूनिक डिजाइंस आप देख सकते हो। हाउ मच फॉर दिस? 200। ये 200 का है। That's to tie the hair, right? Yes. तो ये जी पे भी एक्सेप्ट करते हैं। दे कैन पे ऑनलाइन थ्रू जी पे। ये शेल्स वगैरह काफी अच्छे। तो ये सब आप एज ए सुवेनियर आप परचेस करेंगे तो किसी को दे भी सकते हो, किसी को गिफ्ट दे सकते हो। यहाँ पे सारे एंटीक पीसेस रखे हुए हैं। तो अगर आपको एंटीक पीसेस कलेक्ट करने का शौक है तो ये मार्केट आपके लिए बेस्ट रहेगा। यहाँ पे बहुत सारे वैरायटीज के एंटीक पीसेस है। What is this? This drum, this ball type. This one? This is a ball type. Stick. Okay. Huh. What happens with this? As in, it's for meditation. Okay. तो ये meditation के लिए है। Okay, on this cut you have अच्छा सबसे यूनिक बात यहाँ पे ये है, ये मेडिटेशन के लिए है इन्होंने बताया। और ये जो कट्स दिख रहे हैं आपको, ओके, ये अलग अलग साउंड्स प्रोड्यूस करते हैं। जैसे कि अभी देखिए, ये छोटे वाले पे अगर मैं हिट करूँगी, पता नहीं आप सुन पा रहे हो नहीं, लेकिन बहुत ही अच्छा लगा ये आवाज सुन के। एकदम मेडिटेशन के लिए ये काफी हेल्पफुल हो सकता है। हाउ मच इज दिस फॉर? दिस वन 7,000। दिस इज 3,500 एंड दिस इज फॉर 7,000। दिस इज हैंडमेड। So, madam, people buy this for meditation purpose. Yeah, meditation for happy, it's saying happy goal. Happy goal. Like for happy. Happy goal. For happy born. Yeah, bowl. Bowl. Yeah. Okay. Okay, so the name of this is Happy Bowl and this is bought for meditation purpose. And where have you bought that from? All of this... collection. Okay, different countries. Yeah, different countries. Which countries are? Tibet, Nepal. Tibet, Nepal. Okay. Thailand. Okay, it comes from Thailand as well. Okay. And you're the local from Goa? No, I'm Karnataka. You're from Karnataka. And what's your name? Sunita. Sunita. Okay. Her name is Sunita and she's from Karnataka. So if you come to this market, which is called as Tibet market, Tibetan Kalangut market, there are varieties of jewelries, etc. that you can see out here. All antique pieces that you'll find, all the souvenirs, etc. There's chain, necklaces, rings, everything you'll get over here. So if you're fond of antique pieces, if you're fond of all these, you can come and purchase from here. So these are all fixed prices. Are there any discounted rates that you'll offer? You'll give discount. Yeah. So if people are good at bargaining, they can avail this at a very good price. Right, ma'am? Okay. Thank you so much. And could you tell me what are the timings of this Tibetan market? 10 o'clock.
मॉर्निंग 10 टू इवनिंग 10 एंड इट्स ओपन ऑल डेज. ऑल डेज इट्स ओपन. So then it's closed. Otherwise it's open. Okay. And if they want to make a payment, they can pay it online. They can pay through GPay or you can pay in cash as well. Okay. Madam, could you tell me what is this? Okay, so what happens with this? This is like used for meditation again. It's meditation. Body heal. Body heal होने के लिए. Okay, so okay, so to heal the body, this is, you know, people buy this. Okay, what and what is the price of this? This is coming 1800 and this 900. Okay, so this one is for 900. That's for 1800. A different price. So you have to keep doing this, I mean, how many times a day? Anytime. Okay, just to get that relaxed feeling, you can purchase this, or you can even buy it and give it to someone else as a souvenir. Okay, great. And what all other collections do you have? This one, antique piece. Okay, these are all antique pieces. This door handle, the key. So these are how many years old? Some old and some new. 15 years old. Okay. This market gets crowded on any of these days. Weekends it's completely crowded, is it? Okay. So if you guys are coming here, ensure that you don't come over the weekend, because this market is completely crowded over the weekends. You can come during the weekdays. Aur is taraf aapko ye sare rings mil jayenge. What is the price of these? It's for pure silver. Pure silver. How much is it for? It depends on the weight. That center one is for how much? Just below that. Yeah. Huh. It's about 3,500. 3,000. About 3,500. 3,000. Okay. The prices are different for. All different prices. Okay. Pure silver 92.5. 92.5. Okay. And you all are coming from Tibet or you all are? From you all are from Uttarakhand. Okay, nice. All are silver. Okay. ये सारे earrings हैं. यहाँ पे आपको चेन्स वगैरह भी मिल जाएंगे, बैंगल्स भी है वहाँ पे. काफ़ी ब्यूटीफुल से कलेक्शंस है गाइस, तो आप लोग यहाँ पे आके आराम से शॉपिंग कर सकते हो और अपने साथ काफ़ी अच्छी यादें लेके जा सकते हो. और इसी मार्केट के कॉर्नर पे, यहाँ पे लेफ्ट साइड पे आपको ये ब्यूटीफुल कलेक्शन ऑफ बैग्स मिल जाएंगे. चलिए इनकी रेट्स पता करते हैं. हेलो, कितने का है ये? 300. और ये वाला 800. ये सेम प्राइस में आएगा. ये जूट के हैं क्या? क्या किसका है ये? हैंडमेड है. यहाँ पे लोकल है ना, ये बना लोकल यहाँ पे बनाया हुआ है. ओके,
ये वाला कितने में आएगा? ये वाला 750। और ये इस तरह के बैग्स? हाँ, ये जूट के हैं। कितने का है? ऑफ वाइट 950 का है। अच्छा, और वो उसके आगे? हाँ, 600 का। ठीक है, आपका नाम क्या है? मेरा नाम नोयोन। नोयोन, आप लोकल हो? नहीं, मैं कलकत्ता। आप कैलकटा से हो? ओके। और कौन से वैरायटीज है, क्या अवेलेबल है दूसरा? ये सारे आप देख सकते हो बैग्स यहाँ पे, ये सब कलरफुल्स। और ये कितने में आएगा? 200 का ये। और ये 600 का है, 600 का बैग है ये। और वो सेंटर में वो, हाँ सेम है, 600 का। बताइए, सिर्फ कलर अलग है? कलर मिल जाएगा। अच्छा, 600। और वो वाला राउंड वाला सेम है, कलर मिल जाएगा। अच्छा, कलर डिफरेंस है क्या? ओके, स्मॉल साइज चाहिए तो स्मॉल भी मिलेगा। 600 का ये स्मॉल साइज है तो कितने में? ये 500 का। स्मॉल साइज 500, बिग साइज इसको 600। और ये क्या है? स्टॉल है, कश्मीर का। ओके, कश्मीर का। ये कश्मीर से आता है? कहाँ से आता है ये? अच्छा, कश्मीर से आता है। तो आप लोग इंपोर्ट करते हो वहाँ से? उधर से बुलाते हैं, इधर लेके आते हैं। ओके, ये कश्मीर के स्टॉल है, इस तरीके का है ये। जरा बताएंगे क्या ओपन करके? ओके, काफी अच्छी क्वालिटी का है ये स्टॉल। ये देखिए, डिजाइन बहुत प्यारा है। ये कितने में आएगा? ये 600 के हैं। ओके, ट्विन वन है, दोनों साइड भी इसका है। ये मटेरियल कौन सा है? कॉटन सिल्क। कॉटन सिल्क, अच्छा, ये कॉटन सिल्क मटेरियल है। ओके, और ये सारे सेम प्राइसेस में? ओके, वहाँ पे हनुमान जी का जो स्टैचू है वो कितने का है? 2000 का। और वहाँ पे शिवाजी महाराज का जो स्टैचू है वो सेम प्राइस में आएगा। ओके, साईं बाबा के स्टैचू भी देख सकते हो आप यहाँ पे। अच्छा, ये सब नारियल का, क्या बोल रहे थे आप, किसका बनता है? कोकोनट वुड, जो नारियल का पेड़ है ना, नारियल का पेड़ का। हाँ, पेड़ के काट के जो पाउडर निकलता है ना। अच्छा, पूरा उससे बनता है। अच्छा, पाउडर से बनता है। तो उसमें और क्या मिक्स होता है? केमिकल वगैरह से मिक्स करके बनाता है। मिट्टी वगैरह कुछ डाल? मिट्टी नहीं, सिर्फ वो पाउडर से ही बनता है। कलर वो जो पॉलिश है ना, जूता में जो पॉलिश करते हैं। हाँ, जूते का पॉलिश, तब पॉलिश लगाते हैं, तब रेड कलर होता है। अच्छा, ओके। ये सब कहाँ पे बन के आते हैं? गोवा में बनते हैं। अच्छा, गोवा में लोकल ही है ये? अच्छा, कोकोनट जो जो देखा फर्स्ट में जो बताया था, जो बताया वो भी गोवा का बनता है। वो कोकोनट के शेल का बनता है क्या? बाहर का जो कवर आता है उसका बनता है। अच्छा, ठीक है। और ये तो शॉल है, टिबेट का। टिबेट का कितने में आएगा वो पिंक वाला? हाँ, 800 का है वो। अच्छा, सारे अलग अलग प्राइजेस हैं? सारा अलग, मतलब ये है ना, ये उल्टा आता है, ये सेम प्राइस है। अच्छा, ये अलग है, ये अलग। ओके, वो तो कॉटन ये है, कॉटन सिल्क है, ये उल्टा है, सी उल्टा 100% उल्टा है। ओके, तो ये 800 में कोई भी पीस है लेंगे तो 800 में आ जाएगा? अच्छा, ओके।